ये मेरा तीसरा यूट्यूब चैनल है और ऑनेस्टली ये मेरा लास्ट ईयर है ट्राई करने का। लास्ट चांस, लास्ट एफर्ट्स। इसके बाद या तो ये चलेगा या मैं खुद को ब्लेम करना बंद कर दूंगा। हर दिन अलार्म के साथ नहीं उठता, कभी कभी सपनों के बोझ के साथ उठता हूँ, पर उठना तो जरूरी है क्योंकि जो रुक गया वो वही रह जाएगा। मोटिवेशन हर दिन नहीं होता, डिसिप्लिन होता है जो ब्रश की तरह रोज यूज करना पड़ता है, चाहे मन हो या ना हो। लोग सिर्फ वर्कआउट देखते हैं पर रिजल्ट किचन से स्टार्ट होता है। सिंपल फूड, क्लीन एफर्ट्स, नो शॉर्टकट। कॉन्फिडेंस जिम से नहीं आता, कॉन्फिडेंस आता है जब तुम खुद से प्रॉमिस तोड़ते हो। भगवान से सिर्फ एक ही चीज मांगता हूँ, स्ट्रेंथ, सपने पूरे करने की और हार ना मानने की। ये सिर्फ बाइक नहीं है, ये रिमाइंडर है कि जर्नी अकेले भी हो सकती है पर रुकना ऑप्शन नहीं है। सब कुछ अकेले नहीं होता, कभी कभी सही लोग मिल जाते हैं जो थोड़ा सा पुश कर देते हैं। कंपैरिजन सब करते हैं पर मैं सिर्फ कल के खुद से compete करता हूँ। ड्रीम्स फास्ट अचीव करने के लिए एक ही रूल है, रोज थोड़ा बेटर बनना, चाहे कोई देखे या नहीं। कंसिस्टेंसी का टेस्ट थोड़ा कड़वा होता है पर रिजल्ट हमेशा स्वीट होता है। ये सिर्फ पाउडर नहीं है, ये एक सिग्नल है। अब एक्सक्यूज खत्म। बिना प्रिपरेशन के कोई स्ट्रांग नहीं बनता, ना बॉडी ना लाइफ। वेट सिर्फ बार में नहीं होता, एक्सपेक्टेशन का भी होता है और मैं दोनों उठाना सीख रहा हूँ। जब लगता है और नहीं हो पाएगा, बस वहीं से ग्रोथ स्टार्ट होती है। स्लो प्रोग्रेस भी प्रोग्रेस होती है, बस रुकना नहीं चाहिए। फ्यूल सही हो ना तो फायर खुद लग जाती है। अगर आपको ये जर्नी थोड़ी सी भी फील हुई ना तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि शायद ये मेरा लास्ट चांस हो पर एफर्ट्स पूरा है।